हेलो गाइस, वेलकम है यूट्यूब चैनल। प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। देख सकते हो खेत तरफ का नज़ारा है। देखो कितना अच्छा वाइट वाइट कलर का है, पौधा उगा हुआ है, देख सकते हो आप लोग। और ये हमारा बारी है, पपीता का पेड़ है, देख सकते हो आप लोग। और ये मकई लगा हुआ है, हम लोग मकई बोलते हैं इसको गाँव में, देख सकते हो। ठीक है गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में।